जिस वेपन ने जंग का रुख बदल दिया उसे कहते हैं M16। सबसे पहले बात करेंगे फ्लैश हेडर। ये मदल के आखिर में होता है और गोलियों की चमक को छिपाता है। बैरल लंबी पाइप होती है जिससे गोलियां निकलती हैं, जितनी लंबी बैरल होगी उतनी एक्यूरेट फायर। फ्रंट साइड टिप, इससे आप टारगेट अलाइन करते हो। हैंड गार्ड, इससे राइफल को पकड़ना आसान होता है और गर्म नहीं होता फायरिंग के दौरान। कैरिंग हैंडल, पुराने राइफलों में खाना और एम करना आसान बनाता है। फ्रंट साइड टिप के साथ मिलकर परफेक्ट एम बनाता है। डेल्टा रिंग, ये लॉकिंग रिंग जोड़ता है। मैगजीन रिलीज, सिर्फ एक बटन प्रेस करो मैगजीन निकल आएगी। मैगजीन, इसमें 30 गोलियां होती हैं। फास्ट ट्रिगर, यहाँ से फायर होता है और प्रेस करके गोली चलती है। ऑटो सेलेक्टर मोड सेलेक्ट करने के लिए होता है। पिस्टल ग्रिप, परफेक्ट कंट्रोल के लिए डिजाइन होता है। जी हाँ दोस्तों, M16 सिर्फ